हेलो फ्रेंड्स, तो आज मैं आपको बताऊंगा कि फोर्ड को लॉन्च के स्कैन टूल से कैसे स्कैन करते हैं। तो सबसे पहले हम लोकल डायग्नोस में जाएंगे। उसके बाद फोर्ड को सिलेक्ट करेंगे। फोर्ड को सिलेक्ट करेंगे, उसके बाद फोर्ड अभी हम ओके करेंगे। ओके करने के बाद ऑटोमेटिक सर्च में जाएंगे। मैनुअल सेलेक्ट भी कर सकते हैं, लेकिन हम ऑटोमेटिक सर्च करेंगे। ऑटोमेटिक सर्चिंग के बाद ये सारे ऑप्शन आ गए हैं। अभी हम सिस्टम डिटेक्शन में जाएंगे। ऐसे हम लहदा हर ऑप्शन को भी चेक कर सकते हैं, लेकिन हमने फुल सिस्टम स्कैन करना है, इसलिए हम सिस्टम डिटेक्शन में जाएंगे। अभी हमारे पास 3 ऑप्शन में फॉल्ट आ गए हैं, BCM में, RCM और PCM। BCM जो होता है ये बॉडी कंट्रोल मॉड्यूल होता है, और PCM जो होता है ये ECU होता है इंजन का। और अभी चेक करते हैं इनमें क्या फॉल्ट है। वैसे हमारे पास गाड़ी बंद आई थी, इसके फ्यूल पंप का प्रॉब्लम था, वो तो हमने रिप्लेस कर दिया है। अभी हम इसके फॉल्ट रिफ़्रेश करेंगे। फ्यूल पंप का ही कोड आ रहा है, और ये जो कोड है ब्रेक लाइनर वेयर सेंसर, ये ब्रेक पैड के अंदर सेंसर होता है। जो ब्रेक पैड जब ख़त्म हो जाते हैं तो ये सेंसर का कोड आ जाता है। ये रिप्लेस करना पड़ता है ब्रेक पैड के साथ। ये सारे कोड फ्यूल पंप के हैं। फ्यूल पंप हमने चेंज कर दिया। अभी हम इसको फॉल्ट क्लियर करेंगे और दोबारा डायग्नोस करेंगे कितने फॉल्ट बच जाते हैं। PCM में तो फॉल्ट ख़त्म हो गए हमारे, और BCM और RCM में एक फॉल्ट रह गया। BCM में ब्रेक लाइनर वेयर सेंसर का है, जो ब्रेक पैड के अंदर सेंसर होता है उसका फॉल्ट है। वो जब ब्रेक पैड चेंज करेंगे तो उसके साथ सेंसर चेंज करना पड़ेगा। ये 2 फॉल्ट नहीं क्लियर हो रहे, लेकिन जो मेन मसला था फ्यूल पंप का वो क्लियर हो गया, और गाड़ी रेडी है अभी। मज़ीद ऐसी वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब लाजमी करें।